हाँ जूस एक ठोला था स्टील लेबू तो हम लोग ने अभी शैम्पू ले लिया और स्ट्रिंग भी ले लिया है नदी में पीने के लिए। और अब हम लोग निकलेंगे यहाँ से पैसा लेने के बाद। तो अब हम लोग निकलते हैं, अब सीधा हम जाएंगे नदी और पैसा लेने के बाद हम लोग नदी जाएंगे अभी। तो हम लोग नदी के रास्ते में हैं अभी, और अभी हम लोग नदी पहुँचने वाले हैं और हम लोग ये नदी पहुँच चुके हैं अभी मैं आपको हमारा बाइक दिखाऊँगा जो नदी में हम लोग उतार दिया है। ये नदी बाइक को मैं आपको चारों तरफ से दिखाऊंगा घूम के कि बाइक का कंडीशन कुछ इस तरह से है। ये हीरो होंडा सी 100 cc का है, जो पुराना मॉडल है, बहुत पुराना। हम लोग को इसको धोना है अभी। ये शैम्पू हमने ख़रीदा था, इस शैम्पू से अभी हम लोग बहुत घस के धोएंगे। अब इसको बहुत बुरी तरह से घसेंगे, इसका हर एक मैला निकाल देंगे, इसका एकदम चमकेगा बाइक पूरा। उसके बाद में इसका इंजन को भी घस देते हैं, सिर्फ स्टार्ट हो जाना, क्योंकि बाइक धोने के बाद कभी कभी स्टार्ट नहीं होता है पेट्रोल का वजह से, पानी घुसने की वजह से। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मेरा चेहरा भी दिख रहा है इस साइकिल का, साइकिल सॉरी बाइक के उसमें आगे का मडगार्ड में मेरा